नमस्कार, मैं पवन चौहान, मोहन मिश्रा बिजनेस कोच यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं दोस्तों। और आज ये वीडियो बनाते हुए मुझे बेहद खुशी हो रही है क्योंकि आज हमारे एक सम्मानीय कस्टमर टेकराम निषाद सर एक कंक्रीट मिक्सर लिफ्ट मशीन लेके जा रहे हैं। तो आइए जानते हैं आखिर वो मोहन मिश्रा एग्रो इंडस्ट्रीज से ही कंक्रीट मिक्सर लिफ्ट मशीन क्यों लेके जा रहे हैं, उनको क्या अच्छा लगा। जी धन्यवाद सर, नमस्कार सर। नमस्कार सर, आपका शुभ नाम क्या लिखते हैं? संतोष निषाद। सर आप क्या लिखते हैं? टेकराम निषाद। आपका गांव कौन सा है? आपका शहर? ग्राम लेवे भाटापारा। सर आपका? हाँ, एक ही भाई हैं दोनों जन। अच्छा, दोनों जन भाई हैं। सर आपको पता कहाँ से चला कि मोहन मिश्रा एग्रो इंडस्ट्री बिलासपुर सकरी यहाँ पे कंक्रीट मिक्सर मशीन मिलती है? जी सर, हम लोगों को पता चला कि हमारे यहाँ बिलासपुर 5-6 और रहते हैं दोस्त, और हम लोग रायपुर भी गए थे कि वहाँ भी मतलब अच्छे नहीं मिल पाए, वहाँ भी रेट भी नहीं पड़ पाए वहाँ। और तो हम लोग फिर बिलासपुर आए, तो बिलासपुर में एक दोस्त रहता है, वो बताया, हम लोग नेट पे भी सर्च किए कि इसके जैसा नहीं मिल पाया, कि मोहन मिश्रा एग्रो इंडस्ट्रीज़ के जैसा मशीन नहीं मिल पाया। नेट में सर्च किए थे ऐसे और वीडियो देखा था। नेट में सर्च किए थे आप? क्या बात है जी। ठीक है सर, आज आप लेके जा रहे हैं हमारे यहाँ से मशीन, आपको अच्छा लग रहा होगा पसंदे। सर मैं आपसे जानना चाहूँगा आखिर क्या अच्छा लगा? एक दो चार जगह और देखा है, और हर चीज़ फ़र्क लगा यहाँ का, मतलब अच्छा लगा यहाँ का क्वालिटी। सर आपको मशीन में क्या अच्छा लगा? सर यहाँ का जो क्वालिटी है, जो इंजन है, टायर है और अन्य है, यहाँ का जो है वो बहुत ही शानदार है जी। इसी कारण हम लोग यहाँ आए। धन्यवाद सर। यूट्यूब में बहुत सारे हमारे दर्शकगण हैं जो देख रहे हैं। सर आप हमारे दर्शकगण को क्या कहना चाहेंगे, जो हमारे व्यूवर्स हैं उनको क्या कहना चाहेंगे? नहीं तो वो ले जा सकते हैं, यहाँ का मशीन एक नंबर है, ऐसा मशीन कहीं नहीं मिलेगा। हम लोग बताएंगे सर जी कि जो हम लोग यहाँ से ले गए हैं ना मशीन जी, वो उसमें क्वालिटी है, तो हम लोग और भी दोस्त यार को बताएंगे जो लेने के लिए इच्छुक है ना, उनको भी हम बताएंगे और यहीं से ही हम लोग दिलवाएंगे जो अपने हमारी पहचान के हैं। थैंक यू।